ये लो खाना सब रख लो। हाँ खाना रख लो, तुम बहुत भूखी हो, तुम्हारे पास पैसे रख भी लो। नहीं है। शुक्रिया। ये कौन सा फल खिला दिया मोटे, कितना खराब है। हाँ दीदी सच में बहुत खराब है। तुम्हें खाने का सही तरीका नहीं पता। हाँ तो मोटे तू ही बता दे कैसे खाना है। इधर दो, मैं बताता हूँ कैसे खाना है। सबसे पहले इसके बीज को निकाल दो, फिर इसमें चिल्ली सॉस डाल दो और अच्छे से मिला लो। और अब देखो खा के। अच्छा है।